वो क्या आप जानते हैं कि उंगलियों को चटकने और फोड़ने पर आवाज क्यों होता है? दोस्तों, उंगलियां के जोड़ के आसपास एक द्रव या फ्लूइड होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड के नाम से जाना जाता है। इस फ्लूइड में एयर घुल जाता है। इसलिए जब हम लोग उंगलियों को जोर से बेंड करते हैं तो यह हवा बुलबुलों के रूप में उस फ्लूइड से बाहर निकलने लगती है और इन्हीं बुलबुलों के निकलने की वजह से चट चट की आवाज होने लगती है। इसलिए आप देखते होंगे कि एक बार उंगलियों को फोड़ने के बाद दोबारा कुछ समय तक उसे मोड़ने पर आवाज नहीं होती और ये तब तक आवाज नहीं करता जब तक कि फिर से फ्लूइड में हवा घुल नहीं जाती। ऐसा होने में थोड़ा वक्त लगता है। तो दोस्तों, आपको ये फैक्ट जानकर कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताएं।